सो आज 2 मई 2026, आज सैटरडे आफ्टरनून टाइम हुआ है और वेदर सडनली चेंज हो गया एकदम। सडन वेदर चेंज, ग्लोबल वार्मिंग का असर दिख रहा है लगता है। बारिश होने लगा है, ज़ोर से बिजली चमक रहा है, मूसलाधार बारिश शुरू हो गया। अच्छा हुआ सुबह को हम लोग काम करके आ गए। पापा से मिलना भी हो गया, डोसा खाना भी हो गया। और भी उसका कुछ काम था वो भी हो गया, निपट गया सब काम से। और अभी घर में उसी का दिया हुआ लस्सी पी के जब बैठे थे तो स्टार्ट हुआ बारिश। ज़ोर पानी गिरने लग रहा है। एकदम ऐसा शावरिंग रेन हो रहा है। कल इस तरफ का था, आज इस तरफ से पानी का झिटास मार रहा है, ऐसा लग रहा है। एयर का मूवमेंट, एयर का फ्लो आज वेस्ट से ईस्ट तरफ नज़र आ रहा है मेरे को। उस तरफ ईस्ट है, ठीक है, सन उधर से निकलता है ईस्ट से। मोटा मोटा बूंद गिर रहा है पानी में। अब जोर से बिजली गिरा। इधर बहुत सुंदर दिख रहा है पानी का बौछार। ऐसा लग रहा है प्रेशर वॉश हो रहा है सब चीज़। फिर से अगेन फ्री कार वॉश, फ्री बाइक एंड स्कूटी वॉश, सब हो जा रहा है। अब जोर से गिरा, पूरा बौछार अब मेरे मुंह में आ। ये बहुत जोर है लगता पानी। जोर गिर रहा है पानी। होपफुली फोकस कर रहा होगा। देखिए पूरा गांच सब एकदम लहर रहा है हवा का। ये वाला स्ट्रॉन्ग वाला था। आसपास में ही गिरा है। उधर देखिए ना कैसे अभी इस पूरा एकदम स्ट्रीक नज़र आया उस तरफ में बिजली का, कड़कड़ाहट वाला बिजली है ना। वहाँ पे एकदम जोर से गिरा हो जाएगा। साइक्लोन आ गया ऐसा लग रहा। देखिए गांच का हिल रहा है। देखिए ये तो बहुत ज़ोर गिरा बिजली, बहुत ज़ोर आवाज़ आएगा। आया ना, हाँ यहीं पे गिर रहा है। तो उसको याद आ रहा है कि यहाँ पहले मैदान था भाई। देख रहे कितना ज़ोर गिरा है। ये तो एकदम ज़ोर, बहुत ही ज़ोर आ गया अचानक, बहुत ज़ोर। देखिए क्या हो रहा है गांच से, बहुत ज़ोर। ये एक्चुअली में बहुत ज़ोर है आज। एकदम सर्कुलर मोशन वाला आ गया तूफान, ऐसा नज़र आ रहा है इस टाइप का चक। हाँ इस टाइप का चक एकदम ऐसा टाइप का एकदम घूम रहा है वो, और यहीं गिर रहा है पानी। क्या पता अभी यातायात नियम फॉलो होगा कि नहीं। हेलमेट पहनने वाला है, सीट बेल्ट पहनने वाला है।
जब वेदर अच्छा खुला रहता है तब आदमी लोग को तंग किया जाता है, नॉर्मल आदमी लोग को छोटा छोटा बात के लिए हेलमेट सीट बेल्ट। जाइए खड़ा होइए दौड़ाइए हेलमेट कर लिए आदमी लोग। अच्छा वेदर अब छोटा छोटा बर्फ़ का आवाज़ आ रहा है, गिर रहा है लगता है, हेल चट चट आ रहा है आवाज़। पेड़ ऐसा टेढ़ा हो जा रहा है और बर्फ का चट गिरने का आवाज आ रहा है। देखिए वहाँ गिर रहा है बर्फ। ये तो बहुत ही जोर था इंटेंसिटी सुने, इतना जोर मदर नेचर रिचार्ज। अर्थ रिचार्ज मोड में हो गया अचानक। ह्यूमंस लोग का ब्लंडर को ठीक करने के लिए तो करना पड़ता है ना। अब झाड़ू करो पानी में भीग जाते हैं जब पानी गिर ही रहा है तो रेन में भीगने का तो मज़ा ही कुछ और है कि जितना फ्रूट ट्रीज को पानी चाहिए था, श्रब्स को पानी चाहिए था और बड़ा बड़ा वेजिटेशन के लिए पानी चाहिए था, सब मिल गया। बहुत बढ़िया रेनफॉल हुआ है और मेरा पैनासोनिक कैमरा पूरा भीग गया। होपफुली इसका वेदर स्टिल काम कर रहा होगा। एक्सट्रीम वेदर वो पैराडाइज वाला पिरामिड वाला सॉन्ग जाएगा। चलिए अब थोड़ा कम हुआ है तो इसका मतलब ये नहीं कि बिजली कितना कम हो जाए फिर गिरता है ऐसा कम हो के बाद में।
ठीक है चलिए, यहाँ तक हम रिकॉर्ड करते 10 मिनट हो जाने दीजिए, पूरा 2-3 सेकंड में हो जाएगा। चलिए 10 मिनट्स तक का रिकॉर्ड किए हम। अब थोड़ा कैमरा पोस्ट लेते हैं, भीग गया है पूरा। The earth wants jungle back.